हेलो एवरीवन, हाउ आर यू। आयुर्वेद विद डे 125 एमजी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज ऐसा मसाला पेय बताएंगे जो सर्दी, खांसी, सूखी खांसी और बुखार में काफ़ी कारगर रहता है। ये जो सामग्री है वो सभी घरों में आसानी से प्राप्त होने वाली चीज़ है। सामग्री में लौंग 2.5 ग्राम, काली मिर्ची 2.5 ग्राम, दालचीनी 2.5 ग्राम, छोटी इलायची 2.5 ग्राम, अदरक आधा इंची, गुड़ 2 चम्मच बड़े स्वाद अनुसार और पानी 250 ml ले। बनाने की विधि: सभी द्रव्यों को दरदरा कूट ले। उसके बाद 250 ml पानी में उसे मिक्स कर अच्छे से उबाल ले। ऐसा इसे 5 से 10 मिनट तक उबाले। उसके बाद छन्नी से छान ले। चाय और कॉफ़ी की तरह इसको दिन में 3 से 4 बार पीने से सर्दी, खांसी, सूखी खांसी और बुखार में काफ़ी जल्दी आराम मिलता है। दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।